ओम श्री परमात्मने नमः। अवस्थीज आयुर्वेद एनाटमी योगा एंड स्पिरिचुअलिटी चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हमारे बीच में तुलसी, जो बहुत ही धार्मिक पौधा माना जाता है और श्वास कास और कोविड-19 में काढ़े के रूप में भी उसकी औषधि का प्रयोग हो रहा है, उसके ऊपर चर्चा के लिए जो है हमारे बीच में डॉक्टर पूनम शर्मा उपस्थित हैं, जो निष्काम कर्म सेवा के भाव से औषधीय ज्ञान सबको प्रदान कर रही हैं। तो मैं सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं और डॉक्टर पूनम शर्मा जी का हार्दिक स्वागत है। पूनम शर्मा जी, आज आप किस पौधे के बारे में बताना चाह रही हैं? जैसे आपने बताया सर कि वैसे बहुत ही चिर परिचित एक पौधा है और इसको हम लोग तुलसी बोलते हैं जी सब लोग, और ये भारतीय घरों में सब जगह ही मिलता है और इसका आध्यात्मिक महत्व भी बहुत ही ज़्यादा है जी। जैसे कि देख रहे हैं इसमें यहाँ पे एक झुंड बना हुआ है तुलसी का जी। इसमें आप देख रहे हैं कि एक ये इसमें पत्तियाँ इसकी ग्रीन वर्ण की है, ग्रीन कलर की, और एक ये थोड़ी श्याम वर्ण की है, पर्पल कलर है इसका। तो ये दो वैरायटीज यहाँ पे आपको दिखाई दे रही हैं। तो इसको हम लोग जो है अपने इसको श्वेत तुलसी भी बोलते हैं, इसको कृष्ण तुलसी या श्यामा तुलसी भी बोला जाता है। एक तुलसी रामा तुलसी को भी लोग हरी पत्ती वाली या इसको बोलते हैं, भी कभी कभी बोल देते हैं रामा तुलसी, तो पर्याय के रूप में बोलते हैं, पर्याय के रूप में है, लेकिन वो अलग आती है वो। तो इसका आप लैटिन नेम बताने का कष्ट करें। जो हम लोग ज़्यादातर जो पढ़ते हैं जिसके बारे में, उसको हम लोग बोलते हैं ऑस्मम सैंक्टम, उसका बॉटनिकल नेम है ऑस्मम सैंक्टम जी। और इसकी फैमिली है लेमिएसी फैमिली या लेबिएटी फैमिली भी बोलते हैं जी। इसका एक स्पेसिफिक कैरेक्टर होता है लेबिएटी फैमिली का कि इसमें जब भी आप प्लांट देखेंगे, इसके चारों तरफ एक अति लवंग की गंधी वाली एक सुगंध होती है, जिसके कारण इसका एक पर्याय सुरभि भी रखा गया है। मतलब कि जो सुगंधित होती है, इसमें एरोमा होता है, इसके होल प्लांट में एरोमा प्राप्त होता है, हमको सुगंधी आती रहती है। और इसके जो पर्याय बताए गए हैं बहुत ही तुलसी जैसे कि नाम से ही है, जिसकी अगर आप बैठ के कर सकें तो फोटो दोनों की आ जाए। अच्छा, ठीक है, मैं कोशिश करती हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये तुलसी आपकी जो है ये श्यामा तुलसी के बारे में हम आज पढ़ेंगे। और श्यामा तुलसी को जब आप देखेंगे तो इसका जो मैंने कैरेक्टर बताया, एक तो लेबिएटी फैमिली का, लेमिएसी फैमिली का ये होता है कि इसमें एरोमा होता है जी। साथ साथ में इसका जो स्टेम्स होते हैं वो चारों डायरेक्शन में ब्रांच होते हैं, और मोस्टली इस फैमिली में आपको हर्ब या श्रब दिखाई देंगे। आप यदि देखें इसको तो यहाँ पे देखिएगा, ये वर्ल्ड में सर्कुलर या आपको स्टेम्स का ब्रांचिंग दिखाई देगा इसमें जी। तो एक ये इसकी पहचान होती है, इसमें फ्रेगरेंस होती है, और इसके जो फ्लावर्स निकलते हैं वो इन्फ्लोरेसेंस में निकलते हैं। जैसे ये देख रहे हैं आप, हमेशा इन्फ्लोरेसेंस में होता है ये। तो इन्फ्लोरेसेंस होता है इसका। उसका क्या अर्थ होता है? इन्फ्लोरेसेंस मीन्स ग्रुप ऑफ फ्लावर्स को हम लोग इन्फ्लोरेसेंस बोलते हैं जी। जिसका एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट भी होता है जी। और इसमें एक ये आपका लेबिएटी फैमिली का कैरेक्टर हो गया। और इसके आप देखते हैं कि जैसे लीव्स के बारे में जब हम ज़्यादातर इसका औषधीय प्रयोग लीव्स का ज़्यादा होता है जी। तो इसकी लीव्स जो होती हैं अप्रॉक्सीमेटली 5 सेंटीमीटर की होती हैं, और इसका जो होल प्लांट है, पूरा पेड़ आपका, इसमें हेयर्स होते हैं। यदि इसको हम और माइक्रोस्कोपिकली व्यू देखें तो इसके ऑल ओवर द प्लांट देयर आर हेयर्स। तो पूरे पेड़ पे, इसकी पत्तियों पे भी, इसके स्टेम्स में भी, सब जगह आपका हेयर्स मिलेंगे आपको। ये दिख भी रहे हैं, ये जो है इसमें बहुत ही सूक्ष्म रूप से दिख रहा है जी। जो हेयर्स दिखाई देंगे आपको, सूक्ष्म रोम होते हैं कैमरे के अंदर, वो बहुत छोटे करके दिखा रहे हैं। पत्ती के बारे में थोड़ा सा और एक कोई पत्ती तोड़ करके दिखाएं जरा, कोई अच्छी सी बड़ी सी पत्ती तोड़ लीजिए जी। जैसे आप ये देख रहे हैं कि इसकी डॉर्सल साइड है लीफ की आपकी, और ये आपके इसके उसको फोकस कर लें।
हाँ कैमरे में यहाँ पे है कैमरा, तो क्या, हाँ अब आ गई कैमरे में। ये इसकी डॉर्सल साइड है जो पर्पल कलर की आपको दिख रही है, और इसकी ये वेंट्रल साइड है। तो दोनों साइड में हेयर्स होते हैं, इसके बोथ साइड्स में, डॉर्सल साइड और वेंट्रल साइड में हेयर्स हैं। और इसके जब हम वेंट्रल साइड में जाते हैं तो यहाँ पे जो वेन्स आप देख रहे हैं, इसमें यहाँ पे ही ग्लैंड्स होती हैं, और जिसके कारण कि इसकी स्मेल आती है, या ऑयल होता है इसमें, जो कि मोस्टली इथेनॉल इसमें ऑयल रोम होता से है। दिख भी रहे हैं, थोड़ा सा उभार का बहुत ध्यान से सावधानी से देखेंगे। 1 मिनट रुकें, बिल्कुल रोम साफ साफ नज़र आ रहे हैं। एक फिक्स कर लें अपने हाथ को, ये दिखने लगे तो कैमरे को फिक्स करने पे थोड़ा सा दिख रहे हैं। ये आया कैमरे में, अब साफ दिख रहे हैं। आप लोग भी दर्शक देखें हैं, बीच में गायब हो रहा है और दिख भी रहे हैं। चलिए ठीक है। तो एक ये इसका कैरेक्टर होता है कि इसमें एरोमा होती है जी। और इसका जो स्टेम में भी आप देखेंगे तो इसका पर्पल कलर के स्टेम्स भी हैं इसके जी। स्टेम्स, ये भी आप देखें तो ये पूरी पर्पल कलर की है, अलॉन्ग विद द हेयर्स। इसमें भी हेयर्स हैं, दिख रहे हैं, साफ दिख रहे हैं, जी कैमरे में आ रहे हैं। जी। ये जो है टूटा हुआ है, और ये जो है स्टेम में भी पतले पतले बहुत घने फाइन और पास जी। जो है वो दिख रहे हैं। ठीक है। और इसका एक इसके जो सीड्स होते हैं, इसके इन्फ्लोरेसेंस से जो सीड निकलता है, जो वो अप्रॉक्सीमेटली राउंडेड या ओवल शेप के होते हैं। और इसका मोस्टली हम जो देखते हैं कलर, वो आइदर ऑफ द रेड कलर और डार्क ब्राउन कलर जी। और बहुत ही स्लाइमी होते हैं, चिकने होते हैं, और आप उनका भी हम लोग औषधि प्रयोग किया जाता है। और बीज किस प्रकार का होता है? बीज भी आपका राउंडेड होता है और फ्लैट होता है, शाइनिंग होता है। कुछ किताबों में लिखा है कि हृदयाकार होता है, ये किताब में मैंने कहीं पढ़ा, ऐसा नहीं है? राउंडेड या ओवल ही कहेंगे। अच्छा, थोड़ा सा वो मिस इंटरप्रेट किया है। जी जी जी। चलिए ठीक है। फिर इसका जो आप ये तो आपका बॉटनिकल डिस्क्रिप्शन हो गया इसका जी। और इसकी हाइट जो होती है मैक्सिमम 2 to 4 फीट की हाइट होती है जी। जैसे दिख भी रहा होगा हाँ। आपको। इसके संदर्भ में मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि इस टाइम हाइट की जब आपने चर्चा की, ये तो सामान्य बताया। देखिए, और जो डॉक्टर साहब साथ में खड़ी हैं तो इनके पैर के अंदाज से आप लगा सकते हैं कि घुटने से ज़रा सा ऊपर तक ही, घुटने तक ही आ रहा है। तो ये जो हाइट है वो बिल्कुल ठीक बताई। और एक चीज़ है कि एक फ़ोटो आजकल बहुत वायरल हो रहा है, जिसमें बहुत बड़ा पेड़ के बराबर जो है तुलसी दिखाई जा रही है। तो उसके बाद जो है चेकिंग की गई है, तो 10 फीट और 11.5 इंच की जो है ग्रीस की एक महिला के पास ये जो है पौधा है, इतना बड़ा। लेकिन वो पौधा नहीं है जिसका जो वायरल हो रहा है, जो वायरल हो रहा है वो नहीं है। तो दूसरा उनकी वैरायटी के पास जो वर्ल्ड गिनीज़ बुक में उसका रिकॉर्ड भी है। और साउथ में भी एक जो है हमारे भारतवर्ष में भी एक के पास है, वो प्रयास कर रहे हैं कि वो जो है उनका, लेकिन वो भी वो पौधा नहीं है जो चित्र में वायरल हो रहा है। तो अपने, क्योंकि यूट्यूब और इस तरीके से व्हाट्सएप वाले हमारे सब्सक्राइबर हैं, तो उनका ज्ञान बढ़ाने के लिए ये बात मैंने की कि वो जो है हाइट, तो क्योंकि जो है कंफ्यूज होते हैं बहुत से, जो है झूठे वायरल होते हैं या कुछ किसी का भी कहीं भी लाभ। आजकल हर चीज़ का, हर रोग में फ़ायदा लोग लिख देते हैं, केवल जो है इसलिए कि उनकी पोस्ट को सब लोग लाइक करें या समझें। तो एक स्पेशलिस्ट या ऑथेंटिक पर्सन जो बोलता है, क्योंकि वो शास्त्रीय ज्ञान के आधार पर बोलता है। तो आपने विभिन्न निघंटुओं को पढ़ा, चरक पढ़ा, सुश्रुत पढ़ा, भाव प्रकाश निघंटु पढ़ा, तो उसके आधार पर ही आप ये कह रही हैं कि ये ऐसा होता है, ऐसा होता है। आपने सीधे कह दिया हृदयाकार नहीं, ओवल और अंडाकार होता है, क्योंकि वो आप शास्त्र के आधार पर बता रहे हैं। तो हम जो बता रहे हैं वो ग्रामीण जनता या अन्य सामान्य आधार पे पेपर में न्यूज़ रहती है, व्हाट्सएप पे रहती है, क्योंकि मैं जनता का प्रतिनिधित्व यहाँ पे कर रहा हूँ। तो मैं जो जन सामान्य में जो बातें हैं उनको कर रहा हूँ। एक ये बात बहुत इम्पॉर्टेंट हाइट के लिए आपने बताई, तो जो बहुत ही अच्छी और क्लियर कर दिया कि हाइट इनकी इतनी होती है, पत्तियाँ इसी प्रकार की होती हैं। अब आप ये बताइए कि इनका औषधीय प्रयोग किस किस रोग में बताया जाता है? इसका आप
जैसे कि इसका हम यदि प्रभाव देखते हैं, जी। सबसे इम्पोर्टेंट जो है कृमिघ्न बताया गया है। क्रमिक बताया गया, कृमिघ्न दिया गया है। वैसे तो इसके गुण लघु रुक्ष होता है, लघु और रुक्ष लघु बताया गया। रुक्ष है, रस कटु तिक्त होता है, जी विपाक कटु है और वीर उष्ण होता है। और प्रभाव जो हर प्लांट के लिए नहीं दिया जाता है वो इसमें स्पेशली बताया गया है कृमिघ्न, जिसके कारण आजकल हम लोग इसको कोरोना में भी यूज़ कर रहे हैं। जी और इसके रिसर्च में आपको इसकी एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी भी मिली है हमको। जी और उसकी एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी को मैं बताती हूँ कि जैसे इसमें कुछ स्पेसिफिक केमिकल्स होते हैं, जी जैसे कि लाइनोलिक एसिड है और यूजिनॉल है, जिनके कारण कि इसकी ये आपकी जो एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी होती है, उस एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी में आपका एंटी बैक्टीरियल भी आता है, एंटी वायरल भी आता है और एंटी मलेरियल एक्टिविटी, ये तीनों एक्टिविटीज़ इस पौधे के अंदर होती हैं। जी और साथ साथ में ये एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटी है, एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी इसकी जो होती है, और आप एंटी पैरेटिक एक्टिविटी होती है, मतलब ज्वरग्न है, ज्वरग्न है जी, जो एंटीपैरेटिक मतलब कि ज्वरग्न है। जरूर। और मैं इसको क्यों बता रही हूँ, हाँ क्योंकि क्यों इसका जो बताया गया है, वर्णन किया गया है इसका, क्यों हमने इसका प्रयोग किया है कोरोना के ट्रीटमेंट के लिए, तो जी। उसका रीज़न है कि क्योंकि जो कोरोना का पेशेंट होता है, ये सब जो मैंने इसकी जैसे एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटी बताई, एंटी पैरेटिक एक्टिविटी बताई, एंटीऑक्सीडेंट बताया, तो इसका क्या है कि जो भी टॉक्सिन्स हमारी बॉडी में निकलते हैं, तो उनको जो एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी होती है या एंटी इन्फ्लेमेटरी का, तो उसमें जो फ्री रेडिकल्स हमारे बॉडी में जनरेट होते हैं, तो एंटीऑक्सीडेंट की एक्टिविटी का ये फ़ायदा होता है कि वो हमारे बॉडी से फ्री रेडिकल्स को या टॉक्सिन्स को रिमूव करते हैं। जी जी तो साथ में ये भी है, और एक तो ये बात हो गई कि एंटीपैरेटिक है, तो जैसे इसमें जो कास श्वास या तमक श्वास हो जाता है या एस्थमा होता है, तो इन सब बीमारियों के कारण भी जो आदमी को कोरोना में सांस लेने में समस्याएं आती हैं, तो इन सबों का भी निराकरण ये तुलसी बहुत ही अच्छे ढंग से करती है। तो कास में और कफज रोगों में ये बहुत फायदा बहुत ही करती है। अच्छी होती है। तो प्रतिचाय में तो हम लोग इसको जैसे चाय में जनरल यूज देते हैं। किया ही जाता है इसका। तो विभिन्न काढ़ों में इनका प्रयोग किया जाता है। आजकल जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस में आया है, आप लोगों ने बहुत अच्छे से नाम जान रहे होंगे, आयुष क्वाथ। जी आयुष क्वाथ में ये उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए। जरूर जरूर मैं बताना चाहूँगी उसके बारे में कि एक मेन इंग्रेडिएंट है आइस क्वाथ का। आइस क्वाथ जो है उसके 4 पैरामीटर्स या 4 आर्म्स हम कह सकते हैं। जी जी तो उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है ये आपका तुलसी है जी। उसको हम 4 पार्ट्स में लेते हैं और इसका प्रयोज्यांग जो होता है वो तुलसी पत्र यूज करते हैं। अच्छा और फिर इसको 4 पार्ट में लेते हैं। उसके बाद दालचीनी आती है, उसको 2 पार्ट्स में। सूंठी जो सोंठ है, अदरक का ही एक स्वरूप ही होता है, तो सोंठ का भी 2 पार्ट में। और फिर अंत में मरीच होती है जिसको 1 पार्ट में यूज करते हैं। तो 4 2 2 1। हाँ 4 2 2 1 ये पैरामीटर है। इसमें सबसे ज्यादा मात्रा हमारी तुलसी के होती है। पत्तों की हुई जी, तो जिसका और हम सबसे लोगों कम ने मात्रा जो है काली मिर्च की हुई। है, क्योंकि वो उसके रस गुण के कारण, उसके वीर के आधार पे। तो ये उसको- काढ़ा कैसे बनाते हैं? काढ़े को बनाने के लिए आजकल तो पैकेट्स भी आते हैं बने जी, बनाए, जी। नहीं तो फिर इसको जैसे मैंने मात्रा तो बता दी कि 4 2 2 1 के रेशियो में आप यूज कर सकते हैं। या तो इनकी आप 500 मिलीग्राम के टैबलेट्स ले लें या अप्रोक्सीमेटली 3 ग्राम का पाउडर आप यूज करें। उसको 150 ml पानी में, बॉइल्ड पानी में जी डाल के उसको आप डायरेक्ट, जैसे फांट पीने की हम लोगों के यहाँ प्रथा है कि उसको डाल के आप फांट instant- किसे कहते हैं? क्योंकि हमारी ये जो सामान्य जी, नहीं सब्सक्राइबर्स जानते हैं जो मेडिकल साइंस के नहीं हैं, उनके लिए फांट बता दीजिए क्या होता है। जरूर। जैसे फांट क्या होता है, 2 प्रकार का होता है, एक शीत फांट, एक उष्ण फांट। जी। तो शीत फांट तो नहीं इसमें हम बताएंगे आपको। उसकी फांट मीन्स कि आप किसी भी खौलते हुए पानी में एक फिक्स अमाउंट ऑफ ड्राई ड्रग जी। उसको डाल दें और फिर उसको ढक दें। फिर जब वो थोड़ा सा ठंडा स्वांग शीत हो जाए जी। तब उसको आप छान कर पीते हैं। तो उसको हम लोग, उसमें बॉयल नहीं किया जाता है, उसको हम लोग फांट कहते हैं। अच्छा, लेकिन प्रचलन में तो यही है कि लोग चाय बनाते बस वो हैं हम लोग और गलत जो है पद्धति कुछ है। जो है तुलसी की पत्ती डाल लो, काली मिर्च डाल लो, जैसा प्रतिचाय या काश वगैरह होती है, तो हम लोग तो अभी सामान्य जनता या सब्सक्राइबर तो ऐसे ही प्रयोग करते हैं। तो आपने बहुत अच्छा बताया कि वैज्ञानिक विधि या आयुर्वेद की विधि तो ये कहती है पानी को पहले बॉइल्ड करिए और खौलते ही पानी में अलग से इसको डाल लीजिए, फिर थोड़ी देर रुकिए, तो और उसके बाद जो है इसको प्रयोग करिए। उसके पीछे एक रीज़न भी है कि जी। क्यों हम इसको
खौलाते नहीं हैं, हम्म। क्योंकि इसमें वोलेटाइल ऑयल होता है। इसकी पत्तियों से और इसके जो फ्लावर का इन्फ्लोरेसेंस है उसमें वोलेटाइल ऑयल पाया जाता है, जी। जिसके कारण कि इसकी बहुत सी एक्टिविटीज़ होती हैं, जी। जैसे यूजीनॉल मिलता है इसमें। हाँ, तो हाँ। ये यूजीनॉल जो होता है इसका बहुत ही बेस्ट एक्टिविटी आपका ये हमारे जो टी हेल्पर सेल्स होते हैं या इनकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाता है। जो भी लिम्फोसाइट्स होते हैं और जो भी हमारे हेल्पर सेल्स हैं जो कि एंटीबॉडीज़ की एक्टिविटी को बढ़ाकर हमारी इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एक्टिविटी को देते हैं, तो उन सबको ये इंक्रीज करता है। तो अब मैं जो है एक आपको सूचना दूंगा, जरूर आपको क्या अपने सब्सक्राइबर्स को आपके माध्यम से दे रहा हूँ कि जो है तुलसी को वृंदा भी कहा जाता है। हाँ। और भगवान विष्णु यानी कि शालिग्राम, उनके शालिग्राम के की पत्नी हैं और उनका विवाह इनके साथ कार्तिक मास की एकादशी के दिन जो देव उठावनी एकादशी होती है, जिस दिन से कि शादी ब्याह और दूसरे शुभ कार्यों की चालू कर दिए जाते हैं, उस दिन नहा धोकर जिनके अगर कन्याएं नहीं हैं तो हिंदू धर्म में लोग जो है शालिग्राम के साथ तुलसी जी का विवाह करते हैं बड़ी धूमधाम से, और पार्टी भी उसी तरीके से मनाते हैं। तो ये तो धार्मिक मैंने इसका चीज़ बताई। तो इसकी इस प्लांट की हमारे यहाँ एक ही यही तो चीज़ है कि हम लोगों ने वनस्पतियों को और नदियों को और पहाड़ों को, पृथ्वी को, इन सब को देवता की तरह, भगवान की तरह पूजा है। क्यों? क्योंकि ये सब चिकित्सकीय महत्व की हैं और कुछ ना कुछ उनसे लाभ होते हैं, तो उनको वैल्यू देने के लिए उनका संरक्षण भी हम इसी प्रकार करेंगे। हाँ, तो ये एक माध्यम निकाला गया कि वो बहुत ही मूल्यवान औषधि है जी। उनका तो जन्म से लेकर मृत्यु तक ये प्रयोग होती है। तो गंगा जल के साथ इसका प्रयोग करते हैं। और भगवान विष्णु ने ये कहा कि बिना तुलसी डाले हुए, मैं धार्मिक पक्ष बता रहा हूँ, मैं कोई भी प्रसाद ग्रहण नहीं करूँगा, मुझे भोग नहीं लगेगा। भोग नहीं लगेगा। तो थोड़ा सा मैं हट के बातें कर रहा हूँ, नहीं जरूरी। तो क्योंकि जो है बहुत से दर्शक या सब्सक्राइबर के दिमाग में ये भी प्रश्न आएगा क्योंकि कि भाई उसकी चर्चा क्यों नहीं की, तो थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। तो वो हर चीज़ जो हम लोग भोग लगाते हैं हिंदू धर्म में, तो भगवान को पहले समर्पित करते तब ग्रहण किया जाता है। तो उसमें तुलसा पत्र डाला जाता है, इसलिए सभी अपने घरों में डालते हैं। और जो है एक और चीज़ भी इम्पॉर्टेंट मैं आपको बताऊंगा कि इसको घर में किस दिशा में रखना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार उत्तर और उत्तर पूर्व और पूर्व और ईशान कोण में इसको लगा सकते हैं, तो ये शुभ माना जाता है। लेकिन दक्षिण में नहीं लगाते हैं अगर जो लोग मानते हैं। और वैसे तो सारी दिशाएं ईश्वर की हैं और सारे दिन ईश्वर के हैं, हम लोग तो उसके फॉलोअर हैं कि जो है सभी ईश्वर का है। लेकिन जो लोग मानते हैं उनके लिए ये जो है ज्ञान की बात बताई। और जब मृत्यु के समय जो है लोग तुलसा जी और गंगा जल डालते हैं, उसका एक कारण ये भी वैज्ञानिक है कि जब हम तुलसा जी का डालते हैं तो कफ नाशक है, तो उस टाइम जो श्वास भी पैदा होती है, घुरघुराहट होती है, लोग कहते हैं कि गले की जो घंटी बज रही है कि जो वो महाश्वास पैदा होने लगती है, तो कफ आ जाता है। तो उसको दूर करने का प्रयास के लिए या चिकित्सा के लिए पहले लोग प्रयोग करते रहे होंगे और तुलसा जी को डाला जाता है। तो ये तो मैंने एक धार्मिक महत्व की दृष्टि से बताया। फिर हम वैज्ञानिक और चिकित्सकीय महत्व पर आते हैं और आपसे चर्चा करते हैं। आगे की चर्चा यही है कि आप इसका गुणकर्म और ये फिर से एक बार बता दें। तो जैसे बताया, इसका जो गुण है लघु रूप है, रस जी। कटु तिक्त है, विपाक कटु है, वीर उष्ण है और प्रभाव कृमिग्न है, जिसके कारण ये सारी प्रक्रियाएं होती हैं, ये एक्टिविटी शो करती है। कुछ और शोध कार्य हुए हैं जी, वो बता दीजिए। जैसे कि इसमें एंटी कैटरल एक्टिविटी होती है जी। एंटी कैटरल एक्टिविटी का मतलब है कि जो हमारे आँखों में मोतियाबिंद कुछ अवस्था आने पर मोतियाबिंद बनने की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। जी जी। तो ये यदि कोई इसका पत्र सरस का प्रयोग करता है, उसको बहुत ही सावधानी पूर्वक प्रयोग करना चाहिए। ये देखा भी गया है शोध के द्वारा कि इसके यदि पत्र सरस का एक्वस एक्सट्रैक्ट का यूज़ किया जाता है तो ये कैटरेक्टल जेनेसिस की प्रक्रिया होती है, मीन्स की जो कैटरेक्ट बनने की प्रक्रिया होती है उसको रोकता है। और यदि सपोज करिए किसी में कैटरेक्ट बन चुका है तो उसमें उसकी जो मैचुरेशन होता है, जिसके कारण कि जिसको हम लोग सबल बाई भी कहते हैं इसको, जी जी, तो उसको भी ये प्रिवेंट करता है जी। तो ये एक बहुत ही अच्छी एक्टिविटी देखी गई इसमें। और साथ में इसका जो इसके एंटी आर्थराइटिक एक्टिविटी भी देखी गई है। अच्छा, तो इसमें मतलब आर्थराइटिस से फायदा करता है। हाँ, ये फायदा करता है। तो आर्थराइटिस में इसके जो सीड्स होते हैं, सीड्स से एक फिक्स्ड ऑयल निकलता है। जी तो जी। फिक्स्ड ऑयल से इसके जो इसकी एक्टिविटी होती है
तो उसके कारण ये देखा गया कि एक रैट में फॉर्मल्डिहाइड इंड्यूस्ड इसका करवाया गया उसमें आर्थराइटिस। तो उसमें जब दिया गया तो देखा गया कि जो इन्फ्लेमेटरी मेडिएटर्स होते हैं जी जैसे कि ब्रेडिकाइनिन हो गया, आपका सेरोटोनिन हो गया, हिस्टामिन हो गया, तो उनके फॉर्मेशन को ये प्रिवेंट करता है। जी। तो इस एक तरीके से ये आर्थराइटिस में भी आपके बहुत ही यूजफुल होता है। जी जी। और साथ साथ में इसका प्रयोग हम लोग एंटी डायबिटिक भी करते हैं। तो जी जी। एंटी डायबिटिक में भी इसके लीव्स का स्वरस या पत्र स्वरस प्रयोग हाइपोग्लाइसेमिक है, हाइपोग्लाइसेमिक एक्टिविटी मिलती है। जी। तो हाइपोग्लाइसेमिक एक्टिविटी में देखा गया कि किस मोड ऑफ एक्शन पे काम कर रहा है। तो जब देखा तब इसमें ये पता चला कि ये जो हमारे प्रोसेस होती है इंसुलिन सिक्रीशन की, जो स्टिमुलेटरी एक्टिविटी को ये और स्टिमुलेट करता है। जी जी। इसके कारण कि इंसुलिन और ज़्यादा से ज़्यादा बनने लगता है, जो कि एक पूरा पाथवे होता है, जैसे ग्लूट पाथवे है, क्रेब्स साइकिल है। तो इन सब साइकिल्स के थ्रू जो इंसुलिन सिक्रीशन की प्रोसेस है ये इसको प्रमोट करता है। जी। तो इस तरीके से ये एक इसकी एंटी डायबिटिक एक्टिविटी भी होती है। फिर मैंने आपको बताया कि जैसे एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटी है और सारी एक्टिविटीज़ भी होती हैं। और सबसे एक जो प्रमुख बात है जो मैं और आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहूँगी, जी। जैसे कि इसका आजकल जो ये कोविड अभी आया है, ये अभी हमारे सामने एक समस्या आई है, लेकिन इसके पूर्व जब हम देखते थे तो उस समय ये कैंसर भी एक ऐसी बीमारी पनप रही है हमारे समाज में जिसका कि कोई इलाज नहीं हो। तो इसका देखा गया कि जो श्यामा तुलसी है या कृष्ण तुलसी है, जी जी, उसका सबसे अच्छा यूज ये मैं कृष्ण तुलसी को फिर से दिखा रहा हूँ। जी। और सौभाग्य से हमारे पास जो रामा तुलसी है, वो ये मैं रामा तुलसी को दिखा रहा हूँ, दोनों ही पास पास हैं तो लगे हुए हैं। ये सौभाग्य है। देखिए दोनों में अंतर देखिए, ये डिमार्केट हो रहा है से इसके और स्टेम से भी पता तो हरी हरी जो ये है ये रामा तुलसी या जो है श्वेत तुलसी भी इसे कहते हैं। और जो ये कृष्ण तुलसी है, और ये कृष्ण तुलसी को देखें तो थोड़ा सा ये श्याम वर्ण का है और पर्पल कलर है। तो पर्पल कलर होने से ये जो है श्यामा तुलसी है। तो ये तो बहुत तो आपने अच्छी बातें बताई। इसकी बहुत ही अच्छी मिलती हाँ। है। तो श्यामा तुलसी का ये एक स्पेसिफिक गुण है। जी। तो इसमें जो इसका अर्सोलिक एसिड होता है इसमें, जी जी, और लाइनोलिक एसिड होता है और ओलियानोलिक एसिड होता है। ये जो एसिड्स मैं बता रही हूँ इनके कारण इसकी ये एंटी कैंसरस एक्टिविटी देखी गई है। तो ये इसके लेने के प्रयोग से क्या होता है कि ये साथ साथ में जो ट्यूमर की साइज होती है उसकी साइज को भी डिक्रीज करता है, और जो रेडिएशंस के कारण जो हार्म जो हमारे सेल्स को पहुंचता है उसको भी ये प्रिवेंट करता है। तो ये इसकी एक बहुत तो ये जो आपने रेडिएशन की बात बताई यही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रही होगी, क्योंकि शुरू में भी रेडिएशन बहुत प्राचीन काल से है, तो हिंदू धर्म में इसका ज़्यादा प्रयोग रहा होगा। जरूर। और ये एंटी कैंसरस और इतनी सारे इसमें गुण हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, शोथहर है, ज्वरहर है, तो बहुत ही सारे गुण है इसमें। तो हाँ, ये गुणों से भरपूर एक हमारी, इसीलिए इसकी पूजा की जाती है। होली बेसिल इसका इंग्लिश नेम बोलते हैं, या सैक्रेड बेसिल भी इसको बोलते हैं। तो इसके पीछे होली मतलब पवित्र, सैक्रेड मींस पवित्र, पवित्र जी कारण है। और इसका जो प्रयोज्यांग होता है इसमें इसके पत्र प्रयोग किए जाते हैं, इसके बीजों का प्रयोग करते हैं, इसके मूल का भी, इसके और मंजरी का भी प्रयोग किया जाता है। तो आप तो जो है शास्त्रीय आयुर्वेद और वैदिक बात बता रही हैं, मैं थोड़ा सा धार्मिक पक्ष को भी लेके चल रहा हूँ। तो लोग कहते हैं कि जो है रविवार को तुलसी पत्र नहीं तोड़ना चाहिए, एकादशी को नहीं तोड़ना चाहिए, रात में नहीं तोड़ना चाहिए, और इसको लक्ष्मी का स्वरूप भी माना गया है। तो जो लक्ष्मी निवास करती हैं या उनका आशीर्वाद रहता है, भगवान विष्णु का आशीर्वाद रहता है, घर में लोग तुलसी अपने घर में आंगन में, और जो है मैंने दिशा बताई दी कि उत्तर पूर्व और इसमें लगाते हैं और इसकी पूजा भी करते हैं। तो डेली नहा करके और दिया जला करके पूजा करते हैं। तो ये तो बात हुई। और धार्मिक या कोई और बात आप इम्पॉर्टेंट बताना चाहें या चिकित्सकीय तो उसको हाईलाइट करें, जो अभी हम लोगों ने डिस्कस ना की हो। जी, थोड़ा सा इसके और भी पक्ष हैं जो कि शास्त्रीय हैं, जैसे कि इसका कर्णशूल में भी प्रयोग बताया गया है। जी। कर्णशूल में इसके पत्र सरस का प्रयोग किया जाता है, और साथ साथ में जब जैसे सिरो रोग होता है या तो उसमें इसका नस्य दिया जाता है, सिरोविलेचन मतलब की तरह, सिर में दर्द हो, हाँ उसमें भी, या कोई भी जैसे कि कहीं कफ जमा होता है तो उस केस में भी, तब साइनोसाइटिस के केस में भी आप जैसे भारीपन लगता है तो उसमें इसके नस्य से भी और पत्र सरस का नस्य देके, लेकिन वो चिकित्सकीय परामर्श के अनुसार होना चाहिए। और एक चीज़ और है कि इसकी जो है औषधीय मात्रा बता दीजिए। जी जी,
मैं बताना चाहूँगी। जैसे इसकी जो चूर्ण की मात्रा होती है वो 1 से 3 ग्राम का प्रयोग करते हैं आप, जी। और जो स्वरस का है वो 5 से 10 ml की मात्रा में इसका प्रयोग किया जाता है। जी। और बीजों का भी कहीं प्रयोग होता हाँ, है? बीज का भी जैसे आपका बताया कि इसमें से फिक्स्ड ऑयल होता है जो सीड में, और इसका मूत्र कृच्छ में भी प्रयोग करते हैं बीजों जी। का। तो मूत्रल हो गई। मूत्रल होता है इसका एक्टिविटी। इसके और अलावा पाचन आपका- क्रिया पे क्या प्रभाव है? जी, पाचन पाचन क्रिया पे भी ये इसका बहुत डाइजेस्टिव अच्छा सिस्टम। डाइजेस्टिव सिस्टम, जी। तो इसका एक जैसे कि दीपन कार्य करता है, और जो भी कृमिघ्न होता है, क्योंकि जैसे जो छोटे बच्चों में भी यदि कीड़े होते हैं तो उनको भी इसका दिया और जाता है। आजकल न्यूज़पेपर और इन सब में भी ये आ रहा है कि जो कोविड-19 के कारण मानसिक तनाव है, हाँ, तो या इसकी एंग्जाइटी में भी इसका तनाव में स्ट्रेस को दूर करने के लिए इसका इसके लिए भी इस पे प्रयोग किया जा रहा है। तो रिसर्च क्या कुछ ऐसा इसका प्रभाव है? हाँ, इसका प्रभाव है। रिसर्च वर्क्स हुए हैं, जो मैंने आपको केमिकल्स बताए, इसके केमिकल कंपोजिशंस, जी, जी। यूजिनॉल है, फेनॉल्स हैं, और इसमें जो आपका लाइनोलिक एसिड है, तो इन सबों का सब ये जो एक्टिविटीज़ हैं एंग्जाइटी में, आपका जो एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटी है और जो एंटीबायोटिक एक्टिविटी उसमें यूज़ करते हैं। और एक सबसे इम्पॉर्टेंट भी और भी मैं बताना चाहूँगी कि इसका यक्षमा जो ट्यूबरक्लोसिस है, ट्यूबरक्लोसिस में भी इसका प्रयोग करते हैं हम लोग। अच्छा, अभी हमने एक पेपर में पढ़ा, अब पता नहीं, ये तो शोध का ही विषय हो जाएगा, कि जो है तुलसा जी में जो है मरकरी या पारद भी होता है, जिससे कि अब पता नहीं कितना सच है कि कितना, हाँ, ये सब इसके ऐसे बारे में पेपर मैं में आ कुछ रही है। टिप्पणी नहीं लेकिन करना अगर ऐसी बात है तो ये शोध का विषय है, रिसर्च जी। का विषय है, और वो टेस्ट करने के बाद ही पता चलेगा। बहुत सी पॉइंट ऐसे होते हैं, जैसे मैंने अभी बताया कि हाइट के बारे में कितना बड़ा पेड़ दे दिया, ऐसे लोग लिख देते, लेकिन ये सब रिसर्च के बिंदु होते हैं। तो बहुत सी चीज़ें, शंकाएँ बनी भी रहनी चाहिए, तभी तो रिसर्च होती है कि हम उसको टॉक्सिसिटी या उसके इफेक्ट की स्टडी करते हैं कि वास्तव में है या नहीं है। वैसे कुछ शोध पत्रों में जब देखा मैंने भी, तो कहीं भी मुझे इसका टॉक्सिसिटी स्टडीज़ की गई, उसमें कोई ऐसा नहीं पाया गया कि नहीं, इसका कहने का मतलब ये है कि इसके साथ पारद होता है तो इससे हाँ, इसके गुण जो है बढ़ जाते हैं बहुत कम मात्रा में, मतलब बहुत ही, जैसे ये जो एल्कलाइड पाया जाता है इसी तरीके से उनका वो पाया गया। तो ऐसा किसी का लिखना था, तो एकदम से मेरे को याद आ गया। तो हम लोग तो लेटेस्ट बातें भी कर लेते हैं, भले वो जो है हम उस पर निश्चित अपना मंतव्य नहीं दे पा रहे, क्योंकि जो हमारे शोध के छात्र हैं MD PhD, तो उनके लिए एक होमवर्क हो गया कि और या वही एक दिशा हो जाती है कि उसके ऊपर वो रिसर्च वर्क करें। तो इसलिए भी हम लोग जो है ये ऐसे बिंदुओं का टच करते हैं कि डिस्कशन में आगे भी आते रहें। और आप क्या बताना चाहेंगी? बस मैं यही चाहूँगी कि इसका, क्योंकि कोरोना काल चल रहा है, ये कोविड है, तो इसमें आयुष्कात का आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें। और जैसे आयुष्कात की मात्रा बता दीजिए। जी, जैसे बताया कि तुलसी पत्र का प्रयोग इसमें 4 पार्ट्स करते हैं, 4 गुना होना चाहिए। फिर इसमें दालचीनी है वो 2 गुना होनी चाहिए, और 2 पार्ट्स होनी चाहिए। और शुंठी वो भी 2 पार्ट्स होनी तो चाहिए। ये अनुपात आपने बताया, 4 2 2 1 अनुपात बता और दिया। मरीच 1 अनुपात मरीच, में और होनी चाहिए। पानी को खौला लें, हाँ, और फिर 1 कप पानी में जो है मतलब इसको डाल के और उस तरीके से 500 या 3 ग्राम के तक चूर्ण को, जो इसका मोटा चूर्ण बनाकर, हाँ, इस अनुपात में मिला लिया और एक डिब्बे में रख लिया, फिर उसमें से जो है गर्म निकाल पानी लिया। में अपना 3 ग्राम या एक छोटा 1 से 3 ग्राम आपने बताया, तो मतलब आधी चम्मच हो गया, क्योंकि 1 चम्मच में 5 ग्राम माना जाता है, तो 2.5 ग्राम के लगभग हो गया। तो या एक पूरी चम्मच डाला, या उससे हल्का पूरा भर के, तो उसके बाद जो है 2 कप बन जाएगी। जी जरूर, 2 लोगों के लिए। इसको आप 2-3 बार यूज़ कर सकते हैं दिन भर में, इसका प्रयोग करना चाहिए हम जी। तो ये तो कोविड-19 के संदर्भ में आपने बताया। और भी कोई इम्पोर्टेंट बात बताना चाहेंगी जो ध्यान आ रहा हो, जो हम लोगों ने चर्चा पे नहीं लाए हैं? इसके कुछ जैसे पर्याय तो वैसे सब लोग जान ही रहे हैं हम लोग पर्याय के बारे में, कि इसको सुरसा भी बोला गया है। सुरसा एक बोला गया है, सुरसा मीन्स कि जिसमें रस बहुत हो। इसमें जो लीव्स होते हैं इसमें, क्योंकि जैसे जान रहे हैं हम लोग पत्र सरस प्रयोग करते हैं, इट मीन्स कि इसमें रस है, जिसके कारण भी इसको सुरसा बोला गया। इसको शूलग्नि भी बोला गया है। जी जी। शूलग्नि मीन्स जो शूल का नाश करती है। जी जी। और इसका एक पर्याय आपका जो इसके अकॉर्डिंग इसको आपेत राक्षसी बोला है, जैसे मैंने बताया भी है कि ये हमारे जो भी राक्षस मीन्स कि हम लोग जो आजकल के या भूत जिसको बोल सकते हैं, वो एक हमारे माइक्रोब्स होते हैं। जी, तो जी। उस टाइम पे हम लोग जो उन्होंने पर्याय दिया उसको इससे कोरिलेट कर सकते हैं कि आपेत राक्षसी मीन्स कि जो हमारी राक्षसों से मीन्स माइक्रोब से हमारी रक्षा करे। और इसकी एक और पेक्यूलियर प्रॉपर्टी होती है कि ये जंतुग्न भी बोला गया है इसको।
और भूतग्नि भी। जी जी। जो भी इसके सराउंडिंग में कोई भी जो माइक्रोब्स होते हैं या भूत होते हैं, भूत मीन्स कि वही माइक्रोब्स जो हैं वो नहीं रहते हैं, और मच्छरों से ये प्रिवेंट करती है। इसका ये भी गुण देखा गया है कि इसके आसपास की जहाँ भी ये लगी होती है, तो इसकी सुगंध के कारण वो पास में नहीं आते एरोमा होंगे, के कारण एरोमा के कारण ये मच्छरों से बचाती है। एंटी मलेरियल एक्टिविटी भी जो बताई गई है इसी के कारण है ये इसके। जी, तो बहुत ही सुंदर चर्चा की। अब मैं ये चाहूँगा कि हम लोगों ने चर्चा को करे हुए लगभग 30 मिनट होने जा रहे हैं। अब आप 2 ही 3 मिनट में मतलब एक समराइज जो हम लोग उपसंहार करते हैं कि पूरी जो चर्चा हुई वो कम शब्दों में इम्पॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट करते हुए सार संक्षेप बता दें। इसका जैसे कि बॉटनिकल नेम सब लोग जानते हैं, ऑस्मम सैंक्टम है, फैमिली लेबिएटी से बिलोंग करता है, और इसके ज़्यादातर जो भेद पाए गए हैं वो 2 होते हैं, एक श्वेत तुलसी और एक कृष्ण तुलसी, या जिसको सामा तुलसी भी बोलते हैं हम लोग। और इसका जो गुण है लघु रूप है, रस कटु तिक्त होता है, पिपाक कटु है, वीर उष्ण है, और प्रभाव जंतुघ्न है या कृमिहर है, कृमिघ्न प्रभाव है इसका। और इसके प्रयोग जो है हम लोग जो प्रयोग करते हैं, एक कृमिनाशक होता है, ये काश श्वास प्रतिसाय में इसका बहुत अच्छा प्रयोग है। इसका यक्षमा के रोगियों को भी दिया जाता है, उसमें इसके स्ट्रेप्टोमाइसिन या आइसोनियाजाइड से भी रिलेटेड इसकी एक्टिविटी देखी गई है। साथ साथ में इसकी हमने इसका जो ज्वरग्न प्रॉपर्टी, इसको स्पेशली शीत ज्वर और विषम ज्वर में इसका प्रयोग किया गया है इसका। और इसके जो एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटी होती है, एंटी कैटरल एक्टिविटी होती है, कैटरैक्ट नहीं बनने देता है, हमारे आँखों में मोतियाबिंद बनने की प्रक्रिया को कमज़ोर करता है, एंटी कैंसरस एक्टिविटी होती है इसकी, एंटी आर्थराइटिक एक्टिविटी है जो कि और साथ साथ में इसका जो आजकल कोविड में जो प्रयोग करते हैं उसमें भी मैंने आपको कई जो केमिकल्स होते हैं उनके आधार पर बताया कि ये आपका इसका केमिकल्स जो हैं उनके कारण ये प्रिवेंट करता है। और फिर इसके प्रयोज्यांगों के बारे में बताया कि इसके प्रयोज्यांग में पत्र होता है, इसके बीज होते हैं, इसका मूल होता है और इसके पुष्प मंजरी, तो इन सबों का प्रयोग करते हैं। और इसके आयुष्कात में भी ये एक बहुत ही आजकल जो प्रयोग किया जा रहा है आयुष्कात, उसमें इसकी मात्रा 4:2:2:1 के रेशियो में मैंने बताया कि तुलसी पत्र और फिर आपका दालचीनी, सौंठ और मरीच, इनका प्रयोग करते हैं। और इसको जो है हम लोग आजकल जो है आयुष्कात के फॉर्म में तो प्रयोग ही कर रहे हैं, साथ में कोरोना में भी ये इसका और भी कई प्रकार के फॉर्मुलेशंस आते हैं इसके। और इसका जो मात्रा बताई गई है 1 से 3 ग्राम। मानसिक तनाव और एंजाइटी में भी प्रयोग कर रहे हैं, जो रग्न है जी, तो ये सारी और जो है एंटीऑक्सीडेंट है, एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, इम्यूनोमॉड्यूलेटर है, तो लगभग सभी गुणों से परिपूर्ण है। इसीलिए जो है इसको जो है पूजा जाता है। आचार्यों ने इसको इतना उच्च स्थान दिया है कि इसको हम लोग वर्शिप करते हैं इसके गुणों के कारण। हिंदू धर्म में इसीलिए इसकी पूजा होती है क्योंकि इसमें औषधीय गुण अधिक मात्रा में हैं, यही मुख्य कारण लगता है। क्योंकि हिंदू धर्म में कोई हर चीज़ का वैज्ञानिक कुछ ना कुछ विश्लेषण है और उसको महत्व देने के लिए उसकी पूजा चालू कर देते हैं, जैसे पीपल के पेड़ की पूजा, क्योंकि उसमें ऑक्सीजन ज़्यादा है। तो और मैं अब अपने सब्सक्राइबर्स और जो नए आज इसको देख रहे हैं, आपके लिए तो बहुत डिमांड आ रही है कि डॉक्टर साहब से रोज़ एक औषधि पौधे पर जो है वो करें चर्चा, जिससे कि सबको एक सामान्य ज्ञान कोविड-19 की औषधियों के बारे में मिल जाए। आपने बहुत ही सुंदर और वैज्ञानिक चर्चा की, लेटेस्ट नॉलेज जो होती है, जो रिसर्च पेपर्स को भी बताया और जो हमारी कुछ शंकाएं थी उनको दूर किया कि आपने सीधे कह दिया स्ट्रेट फॉरवर्ड कि ये चीज़ ऐसे नहीं होती, तो क्योंकि वो सब आपको शास्त्रीय आधार पे आप कह रही हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और जो नए लोग जुड़े हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें अपने प्रिय मित्रों से, और व्हाट्सएप और टेलीग्राम और जो है फेसबुक पर शेयर करें, यही हमारी प्रार्थना है। और आप कुछ और कहना चाहेंगी? नहीं सर, बस अब यही चाहूँगी कि अब इसका प्रयोग करें ज़्यादा से ज़्यादा इसका। तो अब ये तुलसी जी के जो है के साथ तुलसी महारानी आप सबको आशीर्वाद दें, भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी, जिससे कि आप सभी स्वस्थ हों और प्रसन्न हों, आनंदित हों, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हों, और जो है कोविड-19 से आपको मुक्ति मिले, कोविड-19 से मुक्ति मिले। और थैंक यू।